सब्सक्राइब कीजिए वे टू सक्सेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल वे टू सक्सेस। और आज ये वीडियो स्पेशल उन लोगों के लिए जो लोग मुझे काफी दिनों से कमेंट करके बोल रहे थे कि सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मनीष के टाइपिंग टेस्ट के ऊपर कोई वीडियो बनाओ। तो फ्रेंड्स, आज ये वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूं। इस वीडियो के थ्रू मैं आपके सभी डाउट क्लियर करने वाला हूं, जैसे कि सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मनीष का टाइपिंग टेस्ट कब होगा, टाइपिंग टेस्ट में आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही टाइपिंग करना कंपलसरी है या फिर आपको कोई एक करनी होती है। और फ्रेंड्स, अगर आप हिंदी मीडियम के हो यानी कि आप हिंदी में टाइपिंग करना चाहते हो तो हिंदी में इसमें कौन सा फॉन्ट मांगा जाता है। और सबसे ज्यादा लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि इसमें बैक स्पेस काम करता है या फिर नहीं करता है। और एक क्वेश्चन और काफी लोग पूछ रहे हैं कि इसके टाइपिंग टेस्ट में आपको सॉफ्टवेयर पर टाइपिंग करनी पड़ती है या फिर आपको किसी पेपर या बुक से टाइपिंग करनी पड़ती है। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो के थ्रू मैं आपके सभी डाउट क्लियर करने वाला हूं कि कैसे टाइपिंग ली जाती है सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मनीष में। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा कि आप मिनिमम समय में यानी कि मिनिमम टाइम में अपनी टाइपिंग की स्पीड कैसे इंक्रीज कर सकते हैं 35 पर मिनट से भी ज्यादा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरे ध्यान से और आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि इसका टाइपिंग टेस्ट कब होगा। तो जो इसका टाइपिंग टेस्ट होगा वो रिटन एग्जाम के बाद होगा, और मैंने आपको पहले ही बता दिया था जो इसका रिटन एग्जाम होगा वो लगभग अप्रैल के मंथ में होगा, और उसके एक महीने बाद इसका टाइपिंग टेस्ट होगा, यानी कि आप एस्टिमेटेडली मई के लास्ट और जून के स्टार्टिंग में इसका टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड, सेकंड क्वेश्चन है जो काफी लोगों ने पूछा है कि इसके टाइपिंग टेस्ट में दोनों ही टाइपिंग करना कंपलसरी है या फिर कोई एक। तो मैं आपको बता दूं, इसमें दोनों टाइपिंग करना कंपलसरी नहीं है, इसमें आप कोई भी कर सकते हैं। अगर आप हिंदी में टाइपिंग करना चाहते हैं तो आप हिंदी में कर सकते हैं, और अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करना चाहते हो तो आप इंग्लिश में भी कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। तो बात करेंगे इसकी स्पीड, दोनों हिंदी और इंग्लिश में अलग अलग मांगी गई है, वो मैं आपको आगे बताने वाला हूं। तो थर्ड है कि अगर आप हिंदी में टाइपिंग करना चाहते हैं तो हिंदी में कौन सा फॉन्ट मांगा जाता है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी लोग पूछ भी रहे हैं। तो जो हिंदी में टाइपिंग फॉन्ट मांगा जाता है वो इसमें मंगल फॉन्ट मांगा जाता है। अब मंगल फॉन्ट में भी करीब 8 फॉन्ट है। मंगल फॉन्ट में इसमें रेमिंगटन गेल फॉन्ट मांगा जाता है। मैं आपको बता दूं, जो हिंदी टाइपिंग के सबसे ज्यादा पॉपुलर फॉन्ट होते हैं वो दो हैं, एक मंगल फॉन्ट इंस्क्रिप्ट है और एक है कुर्तिदेव। इसमें कुर्तिदेव फॉन्ट नहीं चलता, इसमें चलता है मंगल फॉन्ट रेमिंगटन गेल। अब मंगल फॉन्ट में भी 8 फॉन्ट होता है, एक होता है इंस्क्रिप्ट, इंस्क्रिप्ट भी इसमें नहीं चलता। इंस्क्रिप्ट फॉन्ट वो होता है, काफी लोग जानते होंगे, जिसमें एक साइड में मात्रा होती है कीबोर्ड के लेफ्ट साइड में, और दूसरी साइड में इसमें आपके आपके वर्ण होते हैं यानी कि जो अक्षर होते हैं। तो इसमें फॉन्ट वो जो रेमिंगटन गेल है मंगल फॉन्ट का, वो कुर्तिदेव से बहुत ही ज्यादा मैच करता है, यानी कि अगर आपने कुर्तिदेव पर टाइपिंग की है पहले कभी तो आप मंगल फॉन्ट रेमिंगटन गेल आसानी से कर लोगे, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा सिमिलर है कुर्तिदेव फॉन्ट का। तो फ्रेंड्स, ये मैंने आपको बता दिया मंगल फॉन्ट रेमिंगटन गेल इसके टाइपिंग टेस्ट में हिंदी में चलता है। तो फ्रेंड्स, फोर्थ क्वेश्चन है कि इसमें स्पीड कितनी मांगी गई है। मैं आपको बता दूं, अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करना चाहते हैं तो इसमें 35 वर्ड पर मिनट आपको स्पीड देनी होगी, और आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो 10 मिनट तक होगा, यानी कि 35 वर्ड के अगर आप हिसाब से चलें तो आपको 10 मिनट में 350 यानी कि 350 वर्ड टाइप करने होंगे मिनिमम। अब बात करते हैं कि इसमें एरर कितनी नहीं होनी चाहिए, यानी कि अगर आपकी कुछ एरर हो जाती है तो वो कितनी तक माफ है। तो फ्रेंड्स, इसमें 95% एक्यूरेसी चाहिए, मैं आपको बता रहा हूं इंग्लिश टाइपिंग के लिए, यानी कि आपको 95% एक्यूरेसी लानी है। अब इसका मतलब क्या होता है, यानी कि 95% आपकी मिस्टेक इसमें चल जाती है, यानी कि आपको 350 वर्ड टाइप करने हैं 10 मिनट में। 5% होता है 350 का, लगभग 17 या फिर 17.5 18 के आसपास, यानी कि अगर आप 350 वर्ड में 17 मिस्टेक कर देते हैं तो भी आप क्वालिफाई हो जाओगे, क्योंकि इसमें 17 मिस्टेक माफ होती हैं। अब बात करें इसमें हिंदी टाइपिंग में स्पीड और इसकी एरर के बारे में। हिंदी टाइपिंग में जो इसमें स्पीड मांगी गई है वो 30 वर्ड पर मिनट मांगी गई है। 10 मिनट आपको टाइपिंग के लिए दिए जाएंगे। एक्यूरेसी भी इसमें आपकी 95 है, यानी कि आपके 17 वर्ड इसमें भी आपको माफ दी गई है, छूट दी गई है। आप 17 वर्ड अगर आपकी मिस्टेक हो जाती है तो आप क्वालिफाई कर जाओगे आसानी से। तो फ्रेंड्स, ये हो गया टाइपिंग स्पीड के बारे में। अब बात आती है कि इसमें बैक स्पेस चलता है या नहीं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, इसमें बैक स्पेस कुछ हद तक चलता भी है और कुछ हद तक नहीं चलता। अब इसका मतलब क्या है, यानी कि जैसे कि आप टाइपिंग कर रहे हैं, जो आप टाइपिंग करोगे वो एक सॉफ्टवेयर पर होती है टाइपिंग, उसके बारे में आपको आगे बताऊंगा। तो वो सॉफ्टवेयर होता है, यानी कि आपने कोई वर्ड टाइप किया और उसके बाद अगर आपने स्पेस लगा दिया
तो आप बैक स्पेस यूज नहीं कर सकते, क्योंकि वो बैक स्पेस अगर आपने स्पेस लगा दिया, स्पेस दे दिया, आप दूसरे वर्ड पर चले गए तो आपका बैक स्पेस काम नहीं करेगा। अगर आप कोई वर्ड टाइप कर रहे हैं और उसी में ही कोई आपका अल्फाबेट गलत हो जाता है तो आप बैक स्पेस लगा सकते हैं, तब इसका बैक स्पेस काम करेगा। अगर आपने एक बार स्पेस दबा दिया, आप आगे बढ़ गए, तो आपका बैक स्पेस काम नहीं करता। तो आपका केवल अल्फाबेट पर ही बैक स्पेस का काम करता है। हिंदी में भी सेम प्रोसीजर इसमें रहने वाला है। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हो जिसका टाइपिंग टेस्ट होगा वो किसी सॉफ्टवेयर पर होगा या फिर आपको किसी बुक या फिर पेपर से देखकर करना होता है। तो मैं आपको बता दूं, जिसमें आपका टाइपिंग टेस्ट होगा वो आपको इसके लिए एक कॉपी दी जाएगी, यानी कि आपको कोई पेपर दिया जाएगा जिससे देखकर आपको अपना टाइपिंग टेस्ट करना है। ऐसा नहीं होगा कि आप स्क्रीन से ये देख रहे हैं और टाइप कर रहे हैं। अब आपको इसके लिए एक पेपर दिया जाएगा। होता सॉफ्टवेयर ही है, सॉफ्टवेयर आपके वर्ड काउंट करता है, आपकी एक्यूरेसी काउंट करेगा, आपका टाइम भी वो ही काउंट करेगा, लेकिन जो आपको टाइप करना है पेपर से देखकर, क्योंकि जो मटेरियल आपके पेपर पे होता है वही उस सॉफ्टवेयर के अंदर फीड होता है, तो वो आपकी मिस्टेक, आपकी एरर ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेता है। तो फ्रेंड्स, हिंदी और इंग्लिश में सेम प्रोसीजर आपका ये होने वाला है। तो मैं आपको अब थोड़ा सा बता दूं कि इसमें टाइपिंग टेस्ट कैसे होता है, इसके लिए कोई स्पेशल टॉपिक होता है या फिर आपका कोई क्या होता है। तो फ्रेंड्स, जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, यानी कि जो आपको कॉपी दी जाएगी जिससे देखकर आपको टाइपिंग करनी होती है, उसका भी एक बहुत ही बड़ा लॉजिक होता है, यानी कि वो एक टॉपिक होता है, जैसे कि जो मोस्टली ज्यादातर सीआरपीएफ, सीआईएसएफ या फिर बीएसएफ में टाइपिंग टेस्ट लेते हैं, उसमें कोई एक टॉपिक होता है। जैसे कि ज्यादातर जो हो रहा है आजकल, उसमें आपको बायोग्राफी देते हैं जी, यानी कि शेक्सपियर के ऊपर आपका कोई टॉपिक दे देते हैं, और महात्मा गांधी के आपका कोई टॉपिक दे दिया, सुभाष चंद्र बोस के आपको कोई टॉपिक दे दिया, हिंदी या इंग्लिश सेम प्रोसीजर होता है, तो वो आपको टाइप करना है। तो फ्रेंड्स, आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको कैसे कैसे प्रैक्टिस करनी है। ये जो आपके डाउट थे टाइपिंग से रिलेटेड, उम्मीद करता हूं ये क्लियर हो चुके होंगे। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि आप टाइपिंग आपको कैसे प्रैक्टिस करनी है, ताकि आप मिनिमम कम से कम महीने में इसके 35 वर्ड पर मिनट तक आपकी स्पीड आ जाए। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, जो अगर आप बिगिनर हो तो आपको टाइपिंग के लिए एक सॉफ्टवेयर आता है, बहुत ही ज्यादा कॉमन और पॉपुलर सॉफ्टवेयर है टाइपिंग मास्टर। ये आपका कंप्यूटर पर इंस्टॉल होगा, अगर आपके पास लैपटॉप है तो आप लैपटॉप पर भी इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप बिगिनर है तो ये आपके लिए बेस्ट सॉफ्टवेयर रहने वाला है, क्योंकि जो इसका सिखाने का तरीका है, टीचिंग करने का तरीका, वो बहुत ही ज्यादा बेस्ट है। इसमें आपको पैराग्राफ भी मिलेंगे, यानी कि अगर आपकी प्रैक्टिस भी है 30 वर्ड पर मिनट तक आप लिख लेते हो, स्पीड निकाल लेते हो, तो भी आपके लिए बेस्ट है, क्योंकि इसमें आपको बहुत ही सारे पैराग्राफ भी मिलते हैं टाइपिंग प्रैक्टिस करने के लिए। मैं आपको बताता हूँ बिगिनर के लिए बेस्ट क्यों है। फ्रेंड, बिगिनर जो होता है, सबसे पहले उसको अपनी फिंगर के लिए प्रैक्टिस करनी पड़ती है कि कौन सी फिंगर पर आपका कौन सा अल्फाबेट पड़ेगा। तो इसमें आपको वो प्रैक्टिस कराई जाएगी कीबोर्ड के थ्रू, और साथ ही इसमें गेमिंग के तरीके से दिया होगा, यानी कि जब आप अल्फाबेटिकल लर्न करोगे, उसको तैयार याद करोगे, प्रिपरेशन करोगे, तो उसमें बहुत ही सारे गेमिंग दिया, यानी कि गेम है इसमें टाइपिंग मास्टर में, आपके 4-5 आपको गेम मिल जाएंगे। आप जब गेम खेलोगे उसका यही फायदा है, आपको गेम खेलने का भी आपको मजा आएगा और आप साथ ही साथ अपनी टाइपिंग की प्रिपरेशन भी करते रहोगे। तो ये सबसे ज्यादा बेनिफिट है टाइपिंग मास्टर सॉफ्टवेयर का टाइपिंग सीखने के लिए। अब बात करते हैं, यानी कि अगर आपकी कोई स्पीड आ गई, 20 वर्ड पर मिनट तक स्पीड आ गई आपकी टाइपिंग मास्टर प्रैक्टिस करते हुए, तो इसमें बहुत ही सारे पैराग्राफ दिए हुए हैं जिसके थ्रू आप अपनी प्रैक्टिस को और भी ज्यादा बेहतर कर सकते हैं। तो आप उन पैराग्राफ को टाइप करके इसमें प्रैक्टिस करते हैं। पैराग्राफ का एक स्पेशल टाइमिंग दी हुई है, साइड में आपका टाइम चलता है, 5 मिनट का आपने टाइपिंग टाइम लगा लिया और आप उसको अपना प्रैक्टिस करते हो। और जो मैंने आपको बताया कि सीआईएसएफ में जो सॉफ्टवेयर होता है वो इसी के जैसा बिल्कुल काम करता है। टाइपिंग मास्टर में भी अगर आप एक बार स्पेस लगा देते हो तो बैक स्पेस आपका काम नहीं करता। तो बेटर है आपके लिए कि आप टाइपिंग मास्टर से ही प्रैक्टिस करें। अब बात करते हैं फ्रेंड्स, अगर आपने पहले टाइपिंग की है, आपकी 30 वर्ड पर मिनट तक टाइपिंग स्पीड है, तो आप और भी ज्यादा उसे कैसे बढ़ा सकते हैं। यानी कि अगर आपने टाइपिंग मास्टर पर प्रैक्टिस कर ली, उसके बाद का मैं आपको बता रहा हूं कि उसके बाद आपको क्या करना चाहिए। सबसे बेस्ट आपके लिए रहेगा कि आप इंग्लिश न्यूज़पेपर लें। अगर आप हिंदी के हैं तो आप हिंदी का न्यूज़पेपर ले सकते हैं। आप इंग्लिश के न्यूज़पेपर से टाइपिंग प्रैक्टिस करें। आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पर अपना टाइपिंग या फिर आप कंप्यूटर में नोटपैड खोल सकते हैं, उस पर आप हिंदी या फिर इंग्लिश न्यूज़पेपर से देखकर टाइपिंग करें, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा बेस्ट रहेगा। इंग्लिश का जो न्यूज़पेपर है उसमें अलग अलग वर्ड आते हैं और बड़े बड़े वर्ड आते हैं, बहुत ही ज्यादा अच्छे वर्ड आते हैं, तो आपकी उससे ज्यादा बेटर प्रैक्टिस होगी। थर्ड है आपका प्रैक्टिस करने का तरीका, जो मैंने आपको बता दिया कि आपको बायोग्राफी से तैयारी करनी है, जैसे कि महात्मा गांधी की बायोग्राफी, सुभाष चंद्र बोस की, चंद्रशेखर की, जितने भी ये लोग हैं आपके फ्रीडम फाइटर, ये सभी आप इनकी बायोग्राफी उठाएं कहीं से भी, ऐसे आपको मिल जाएगा बुक इंटरनेट,
उनसे प्रैक्टिस करें, क्योंकि अगर आप उनसे प्रैक्टिस करते हैं तो आपको अपने स्किल टेस्ट में उनसे भी पैराग्राफ मिलेंगे। इसका फायदा ये रहेगा कि जैसे कि आप महात्मा गांधी की बायोग्राफी पर आपने तैयारी की, टाइपिंग की, तो आपको अगर वहां पर महात्मा गांधी का पैराग्राफ मिल जाता है, बाई चांस आपका मिल जाता है कोइंसिडेंट, तो जो वर्ड आपने यहाँ पर तैयार किए हैं वही वर्ड आपको वहां पर मिलेंगे ज्यादातर, क्योंकि महात्मा गांधी की जो बायोग्राफी है वो सेम ही आपको मिलेगी। तो जब आप उन वर्ड से तैयारी यहाँ पर घर पर करके जाओगे तो वहां पर आपको बहुत ही ज्यादा इजी लगेगा। इजी इसलिए लगा क्योंकि आपने पहले ही उन पर अपनी अच्छे से प्रिपरेशन की है। तो फ्रेंड्स, ये था टाइपिंग का करने का तरीका। अगर आप डेली 1 घंटा इस तरीके से टाइपिंग करते हो तो आप डेफिनेटली 2 मंथ्स के अंदर अपनी टाइपिंग स्पीड 35 पर मिनट तक ले जाओगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही था। मैंने आपको प्रैक्टिस के बारे में बता दिया, जो कि आपके डाउट थे, आपके स्किल टेस्ट रिलेटेड, सीआईएसएफ में आपका टेस्ट कैसे होगा वो मैंने आपके सभी क्लियर कर दिए। अगर फ्रेंड्स अब भी आपको कोई डाउट है टाइपिंग से रिलेटेड, सीआईएसएफ के रिटन एग्जाम से रिलेटेड, बुक से रिलेटेड, या फिर आपका सिलेबस से रिलेटेड, कोई भी अगर आपका डाउट है तो आप नीचे कमेंट में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपका सोल्यूशन करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।